Some form of control still, making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly. Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. Well, does it matter, man? Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion. तो जैसा कि देख सकते हैं हम लोग निकलने की तैयारी कर रहे हैं। यूट्यूब चलाते हो? यूट्यूब चलाते हो? पर 2020 में अभी तो नहीं चल रहा है। चलो ठीक है, कभी चलाना तो टीम एविएटर सर्च करना। क्या चीज? टीम एविएटर। ये टीम एविएटर। टीम एविएटर, हाँ ठीक है। आप वो स्टंट करते हो ना? हाँ बैठो। आप भी जब फेसबुक चलाओगे नीचे आप देखना, फिर आपको ट्रैक। हाँ जी हाँ। Autonomy is an illusion. Friends, this is Tausif. Hi, this is Mehtab Alam, और this is Tausif from Team Aviator on YouTube channel and Zain Khan. बहुत लंबा जैन खान, ठीक है। ये हम तो शिराज आलम, ये हमारे हैं शिराज सिद्दीकी। अरे एकदम सही भाई। ये और हमारे बिहाइंड द कैमरा भी बहुत परेशान चल रहे हैं बहुत परेशान चल रहे हैं। तो हम लोग की गाड़ी माशाल्लाह बिल्कुल अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है। ये हमारी हो गई 250 FZ, और इसके बाद जो आती है ये आपकी 220 पल्सर, जो कि बहुत ही अच्छी बाइक है, ठीक है, इससे आ सकते हो। ओके बाइक है ये। और फिर इसके बाद ये आ गई मेरी धन्नो, जो माशाल्लाह अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है, सब कुछ दे रही है, और बहुत ही मज़ा आ रहा है इससे राइड करने में, ठीक है। ये देखिए क्या कंडीशन हो गई है। तो हम लोग धूप के नीचे क्या बोलते हैं, विश्राम कर रहे हैं। हाँ, तो ये हमारे जो है हम सब लोग बैठ के जो है थोड़ा तफरी कर रहे हैं। और हाय, दिस इज मेहताब आलम, और जिनको आप जानते हैं इनका बहुत, और ये हमारे बिहाइंड द कैमरा छुपे फिर रहे हैं। लोग जो है अब वापसी की तैयारी सब हो चुकी है, निकल रहे हैं हम लोग। बहुत मज़ा आया लेह में,
एंड कुछ दिक्कतों की वजह से हम लोग फ़ोटो नहीं खींच पाए। और फिर हम लोग स्पीति वैली का फिर जाने का प्लान था, बट वहाँ पे अर्थक्वेक की वजह से जो आया था उसकी वजह से हम लोग नहीं जा पाए। तो अब हम लोग जो है वापस जा रहे हैं और मनाली यहाँ से काफ़ी दूर है। तो ठीक है, फिर हम लोग जैसा पहुँचते हैं फिर आप सभी लोगों को रिपोर्ट करते हैं। तो हमें मज़ा आया ये अभी उतरने में, जब तुम आगे आ गए हो तब मज़ा आया। जैन भाई पे चढ़ गए मगर फिर क्या अबे हम इसलिए रुक गए थे, बाइक जो इसको दे रहे थे, गाड़ी असल में टर्निंग कर रहे थे तो लड़ जाते। अब मैं करेली रहना बे। Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. What the does it matter, man? Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion. Yeah.